का जो डिस्क ब्रेक है ना काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रही थी। तो देखो डिस्क ब्रेक जो पैड होते हैं यहाँ से पूरे घस चुके हैं और इसका जो लोहा है लोहा घसने लगा था, इस वजह से डिस्क में आवाज़ आने लगी थी। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल टेक्नोज बाइक व्लॉग। मेरा नाम है इम्तियाज़। तो आज मेरे पास हीरो की पैशन प्रो BS6 बाइक है और इस बाइक की जो डिस्क है वो आवाज़ कर रही है। मतलब जब हम बाइक को चलाते हैं तो फ्रंट व्हील से आवाज़ आ रही है। तो चलो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। इसका जो व्हील है, व्हील को घुमाता हूँ और आप लोगों को यहाँ का जो साउंड है वो सुनाता हूँ पहले। तो आप लोगों ने सुना इसकी जो फ्रंट डिस्क है वो आवाज़ कर रही है व्हील घुमाने पे। तो चलो इसका जो डिस्क है वो ओपन करते हैं और देखते हैं इसका जो ब्रेक पैड होता है वो क्या कहता है। सबसे पहले तो ये 2 बोल्ट खोलना है 12 नंबर के। मैंने लूज किया गोटी और टॉमी से। अब उसके बाद मैं टी लगाऊंगा तो आराम से इन बोल्ट को मैं खोल सकता हूँ। दोनों बोल्ट को खोल लेना। एक ये 12 नंबर के होते हैं, दूसरा ये रहा ऊपर की साइड में। दोनों बोल्ट को खोल के निकालते हैं इसे बाहर और फिर इसके बाद इसके जो कैलिपर है वो पूरा कंप्लीट बाहर आ जाएगा। ये देखो इतना जाम है, मेरे ख्याल से इसका जो ब्रेक पैड है वो ख़राब ही हो चुका है। तो चलो निकालते हैं और देखते हैं। इसके स्क्रूड्राइवर ले लेना और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा गैप भी कम है, चलो यहाँ पे लगाते हैं। अब इसी तरीके से निकालना पड़ेगा क्योंकि ये ऐसे बाहर आएगा ही नहीं। ये निकल चुका है बाहर। चलो कैलिपर इसका बाहर आ गया। अब जो रबर से रबर ऊपर लगी होती है वो रबर हटा लेता हूँ और फिर देखते हैं इसमें इसका जो ब्रेक पैड है वो पूरे ख़त्म हो चुके हैं भाई साहब, देख सकते हो आप लोग। चलो अब जो है इसके जो ब्रेक पैड है वो बाहर कैसे निकालना है। ये वाली पिन जो है इसको निकालना सबसे पहले। ये पिन को पतले स्क्रूड्राइवर से निकाल लेंगे। ये निकल गई बाहर। अब इसके बाद इसकी जो ये पिन लगी हुई है, देखो ये जो पिन लगी हुई यहाँ पे स्क्रूड्राइवर लगाना पतला ये, और इसको यहाँ पे लगा के इसको पंच करना किसी चीज़ से तो ये निकल जाएगी। तो इसका जो पिन है पिन बाहर निकल चुकी है। देखो हल्की से मैंने इसको यहाँ से पंच करके इससे बाहर तो निकाल लिया है। अब इस साइड से मैं इसे स्क्रूड्राइवर से वो प्लास से पकड़ के पूरी बाहर निकाल लेते हैं। ये पिन निकल गई। इसके बाद ये पैड निकाल लेना, दोनों पैड। ये देखो इसकी इतनी ज़्यादा हालत ख़राब है, यहाँ पे लोहा घसने लगा। यही आवाज़ कर रहा था, जब ये लोहा घसेगा तो आवाज़ करेगा क्योंकि इसके जो पैड हैं पूरे ख़त्म हो चुके हैं। नए डिस्क के ब्रेक पैड डालना पड़ेगा इसमें। चलो लेके आते हैं ब्रेक पैड, वो नया इसमें लगाते हैं। लेकिन लगाने से पहले और क्या करना है इसमें वो चीज़ आप लोगों को पूरा कन्फर्म बता देते हैं किस तरीके से ब्रेक पैड को चेंज किया जाता है। सबसे पहले तो यहाँ पे जो पार्ट है इसको बाहर निकाल लेना है। ये जाम होगा, देखो नहीं निकल रहा जाम में, तो इसको निकालने के लिए इसको पंच करना पड़ेगा। देखो पंच कर रहा हूँ, ये वाला पार्ट पूरा बाहर आ गया। ये रबर में फंसा होगा। इसका जो रबर है यहाँ पे ये लगी हुई है, देखो इसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ। ये रबर निकल गई। अब इसको मैं बाहर आराम से निकाल लेता हूँ। ये निकल गया। अब इसके जो 2 पिस्टन है, ये देखो ये पिस्टन को क्लीन करना है और इस पर थोड़ा सा ऑयल डालना है। चलो वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल डाल लिए। ये देखो पुराना ही डाल लेना, कोई इतना वो नहीं है। बस एक प्लास लेना है और इस दोनों को प्रेस करना है नीचे की साइड में। इनको दबाना है फुल नीचे। मैंने मंकी प्लास लिया है और उसी से मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ। ये देखो इसको पूरा दबा कर रोक के रखेंगे और ये वालों को भी दबा देंगे पूरा। ये एकदम एंड कर देना है क्योंकि हम नए ब्रेक शू लगाने वाले हैं। तो ये पिस्टन है, जितने घसेंगे इतने निकल जाते हैं, बात निकलते चले जाते हैं। अब नया लगाएंगे तो फिर से इसे शुरुआत करना पड़ेगा दोनों पिस्टन को। तो अभी इसको फुल क्लीन कर लेते हैं जो भी है यहाँ का, और उसके बाद नए ब्रेक पैड इसमें लगाते हैं। अब जो है इसका ये वाला जो हमने पार्ट निकाला था, ये इसको ग्रीसिंग कर देंगे ताकि ये फ्री रहे। अगर ये फ्री रहेगा तो बाइक का व्हील जाम कभी नहीं होगा, और ये जाम होगा तो बाइक का व्हील भी जाम हो जाएगा। ये चीज़ ध्यान में रखना है, इस चीज़ को बिल्कुल फ्री रखना है।
इसमें ग्रीसिंग कर देना है जब भी फिटिंग करना है, या सर्विसिंग कर रहे हो बाइक की तो भी ये काम ज़रूरी है करना, सर्विस के टाइम पे भी ये पूरा क्लीन करना है और उसके बाद इसमें ग्रीसिंग वगैरह लगा के फिटिंग करना है ताकि जो सर्विस का काम है वो कंप्लीट हो जाए। अब इसमें नए ब्रेक पैड लगाते हैं। इसके 2 डिस्क ब्रेक पैड जो मैं लेके आया ये तो हमने कंप्लीट कर लिया है, और ये दोनों पैड हैं, ये देखो ये। अब ये कौन से बाइक के, पहले तो ये जान लो आप लोग। को एक काम करो, कमेंट्स करो, कमेंट्स करोगे तो मैं बता दूंगा ये किस बाइक के जो ब्रेक पैड हैं वो मैं लगा रहा हूँ इसमें। चलिए ये काम हमारा कंप्लीट है। पहला ब्रेक पैड ये बैठाना है यहाँ पे, उसके बाद जो इसकी पिन है पिन को लगा देंगे। एक ही पैड को पहले रोक के रखेंगे, यहाँ से ये फंस गया। अब इसके बाद दूसरा वाला जो ब्रेक पैड है वो उसको यहाँ पे से लगाना है, ये लगाना है, और ये बस इन दोनों को जो है अपने को दबा के रखना है नीचे की साइड में। चलो बैठ गए ऐसा ही। अब इसकी जो पिन है पिन को पूरा अंदर करेंगे और लॉक करेंगे इसे। अब ये रही इसकी क्वार्टर पिन जो कि यहाँ पे लगा देना है, इस साइड से लगेगी, इस साइड से लगा के बस इसको दबा देना है, होल होता होल में बैठ जाएगा। तो ये हमारे पैड कंप्लीट फिटिंग हो चुके हैं। अब इसमें गैप बनाते हैं, पतला स्क्रूड्राइवर लेते हैं और ये गैप बन जाएगा ना डिस्क के साइज़ का और प्लेट के साइज़ का। और अब इसको यहाँ से बैठा देंगे, ये आराम से बैठ जाएगा। अब इसके जो 2 बोल्ट हैं वो लगा के टाइट कर देना, जो खोला था 12 नंबर वाले बोल्ट। तो यहाँ पे डिस्क पूरी कंप्लीट फिटिंग हो चुकी है। अब इसका प्रेशर बनाते हैं थोड़ा सा, क्योंकि अभी इसका प्रेशर जो है पूरा ख़त्म हो गया होगा। तो लाते हैं, बस हो गए, देखो ब्रेक इसकी हार्ड भी हो गई और लगने भी लगी है। अब एक बार इसका व्हील घुमाते हैं, हल्का हल्का सा पहली बार में साउंड आएगा जब नया चेंज करोगे, लेकिन कुछ किलोमीटर चलने के बाद आवाज़ बंद हो जाएगी। तो चलो ये वीडियो करते हैं एंड। इसकी जो डिस्क ब्रेक की प्रॉब्लम थी वो हो चुकी है सॉल्व। इसमें हमने डिस्क ब्रेक नए चेंज कर दिए, नए लगा दिए, और जो डिस्क ब्रेक पैड लगाए हैं वो पैशन प्लस के लगाए हैं। बाकी जो इसमें डिस्क ब्रेक पैड थे वो पूरे ख़त्म हो चुके थे, लेदर जो था लेदर पूरा ख़त्म हो चुका था। अभी अगर इसे चेंज नहीं करता तो इसकी जो डिस्क प्लेट है वो ख़राब होने लगती, क्योंकि आप लोगों ने देखा था इसका जो डिस्क ब्रेक जो लेदर था लेदर घस गया था और लोहा कटने लगा था। तो उससे प्रॉब्लम क्या होती, जो डिस्क ब्रेक की जो प्लेट है वो बहुत जल्दी डैमेज हो जाती। बाकी चलो इसमें हमने नए डिस्क ब्रेक पैड चेंज कर दिए हैं। तो चलो ये वीडियो करते हैं। ये वीडियो कैसी लगी आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर देना, और मेरे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट और बेस्ट वीडियो के साथ।